आज मेरा पिल्लू अकेला नहीं है, आज मेरी पूरी एनिमल फैमिली आपसे मिलने वाली है। तो सबसे पहले मिलते हैं हम पिल्लू से। मुझे तो आप लोग जानते ही होंगे। उसके बाद आती है कालू दादा की बारी। हाय, मैं हूँ कालू दादा। हर बाप का एक बाप होता है जिसे दादाजी कहते हैं, वो हूँ मैं। फिर हम मिलेंगे बागड़ बिल्ले से। हेलो दोस्तों, मैं हूँ बागड़ बिल्ला। अब बारी आती है टिल्लू की। और दोस्तों क्या हाल है? अब हम मिलेंगे ढोलू भोलू से। राधे राधे दोस्तों। अगर आप लोगों को भी एनिमल से प्यार है तो कमेंट करो।